कौन सा पॉइंट अपन कवर किए थे? हिल पॉइंट ना, लास्ट टाइम 1 हिल पॉइंट ना, कौन सा? 1 ट्री 1 हिल पॉइंट। 1 हिल पॉइंट कवर करने के बाद अभी हम लोग कम से कम 20 मिनट से चल रहे हैं कुछ 2-3 पॉइंट कवर करने के लिए। और इन हसीन वादियों का अलग ही मज़ा है, शांति, नेचुरल आवाज़ जो भी है। और अगला टूर हमारा कहाँ पे होना चाहिए समीर भाई? अगला टूर डिसाइड करेंगे मिलकर, कामिनी घाट। कामनी घाट होपफुली। बाइक पे जाएंगे लेकिन देखते हैं कैसा क्या होता है।